हेलो दोस्तों, आज हम स्नीजिंग की बात करेंगे। आजकल स्नीजिंग एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है। हम लोग के पास बहुत बार पेशेंट आते हैं, खास करके लड़कियां या औरतें, और वो लोग कहती हैं कि सुबह में जगने के बाद इतना छींक आता है, इतना छींक आता है कि परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे छींक में किसी किसी को छींक के बाद सर्दी होती है, किसी को खांसी होती है, किसी को छींक के बाद कुछ भी नहीं, केवल छींक आती है, आँख से पानी चलता है। तो कई तरह से होता है, लेकिन एक नॉर्मल ज़्यादातर वैसे केसेज में हम खास करके एलर्जी की जो छींक होती है तो उसमें हम कैम्फर का इस्तेमाल करते हैं, और बहुत सारे केसेस में फ़ायदा होता है, लेकिन और भी बहुत सारी दवाएं हैं। तो चलिए हम कुछ दवाओं के बारे में बात करेंगे। तो वैसा छींक जो नाक बहने से बढ़ता हो, अगर मान लीजिए किसी को सर्दी है, नाक बह रहा है और उसके साथ में उसको छींक भी ज़्यादा आ रहा है, और वो कहता है कि जब जब सर्दी होती है उस समय छींक ज़्यादा आती है, तो ऐसे स्थिति में हम लोग कार्बोवेज का इस्तेमाल करते हैं। कार्बोवेज में नाक सर्दी के साथ छींक है। उसके बाद एक दूसरा स्थिति है कि अगर बाल झाड़ रहे हैं, कॉम्बिंग कर रहे हैं, हेयर ब्रशिंग कर रहे हैं और उसके बाद छींक आने लगे, तो उस स्थिति के लिए हमारे पास दवा साइलेशिया है। साइलेशिया के मरीज को जब वो बाल झाड़ेगी, कॉम्बिंग करेगी, तो उससे छींक आने लगेगी। उसके बाद हम लोग किसी को अगर खांसी आने के पहले छींक आती हो, पहले 2-4 बार छींक आया, उसके बाद खांसने लगी, या देख रहे हैं कि ये आजकल में छींक रही है और अगले 1-2 दिन में उससे खांसी हो गई, तो इस स्थिति में हम लोग इपिकाक देते हैं। इपिकाक से ऐसे खांसी ठीक हो जाती है। अगर किसी को हुपिंग कफ हो, जिसे कुकुर खांसी बोलते हैं, तो कुकुर खांसी हुपिंग कफ के साथ स्नीजिंग भी हो, तो उस स्थिति में हम लोग उसे सीना दवा देंगे। सीना, अगर किसी को छींक इतना आए कि वो एकदम से सुस्त पड़ जाए, डिजीनेस आ जाए, तो उस स्थिति में हमारे यहाँ सिनेगा दवा है, SENEGA, सिनेगा। यदि ऐसा छींक जिसके साथ में पेशेंट्स को कान में खुजली हो, छींक जिसके साथ पेशेंट के कान में खुजली हो, तो ऐसी स्थिति में साइक्लामेन, हमारे यहाँ साइक्लामेन दवा है, तो हम लोग उसको साइक्लामेन देते हैं और वो ठीक हो जाएगा। ऐसा छींक जो पेशेंट आंख बंद करके छींके, ठीक है, तो ऐसे छींक में गम्बोडियम दवा है। गम्बोडियम का पेशेंट जनरली छींकते समय उसका आंख बंद हो जाता है। ऐसा छींक जिसमें छींकते समय सर पीछे की ओर हो जाए, जैसे पेशेंट का छींक इस तरह से, अगर ऐसा छींक हो तो लाइसिन, इसके लिए लाइसिन दवा होगी हमारी। ऐसा छींक जो गले में खराश या इरिटेशन, गले में खुजली, वो लोग कहते हैं कि गला कुबा रहा है, तो खुजली, इरिटेशन, इन सब के साथ हो, तो फिर उसे हम कार्बोवेज देंगे। कार्बोवेज से पेशेंट ठीक हो जाएगा। सुबह में टहलते समय, सुबह में अगर किसी को टहलते समय छींक हो ज़्यादा, मॉर्निंग वॉकिंग के टाइम, तो उसके लिए हमारे पास एमोन कार्ब और ग्रेफाइटिस, ये 2 दवाएं हैं।
एमोन कार्ब और ग्रेफाइटिस ज़्यादातर लोगों को सुबह में टहलते समय छींक होता है, उसके लिए है। अगर किसी को छींक के बाद म्यूकस सिक्रीशन बहुत ज़्यादा हो, यानी नाक से आए या कफ आए, दोनों कंडीशन में, तो उसके लिए हमारी दवा है सोलिडियागो। छींक के साथ में अगर उसे नाक भी चल रही हो बहुत ज़्यादा या कफ गिर रहा हो खांसी के साथ, तो उसके लिए हमारी दवा है सोलिडियागो। अगर किसी को कोई गंध से, जैसे घर में सब्जी बन रही है या कुछ भी हो, या फूल के गंध से या परफ्यूम से अगर किसी को छींक आती है, तो उसके लिए फास्फोरस दवा है। वैसा छींक जो पेनफुल हो, छींकते छींकते अगर पेशेंट कर रहा है कि गला दर्द करने लगा, गला छिल गया, इस तरह की बात बोले, तो ड्रोसेरा हमारी दवा है। छींक के साथ में यदि उसे गला दर्द या जलन हो तो ड्रोसेरा। फिर हम लोग, अगर कोई ऐसा पेशेंट जो कहता हो कि पानी में हाथ रखते ही छींक आने लगता है, खास करके ठंडा पानी ज़्यादातर हो, नॉर्मल टेम्परेचर से जो पानी का टेम्परेचर है कम ही रहे, तो उस स्थिति में अगर किसी को छींक आने लगे तो उसके लिए हमारी दवा फास्फोरस होगी। रैपिड एंड कंटिन्यूड स्नीजिंग, लगातार और जल्दी जल्दी अगर ऐसा छींक है रहे, तो वेरेट्रम वीर उसके लिए होगी। अगर छींक के साथ में मुंह से लार गिर रहा हो, सेलाइवेशन के साथ में छींक रहे, तो उसके लिए फ्लोरिक एसिड फ्लोर या फ्लोरिक एसिड एक ही दवा है, तो हम लोग फ्लोरिक एसिड देंगे। ऐसा छींक जो हमें किसी दूसरे से बात ना करने दे। मान ली किसी से हम बात कर रहे हैं और छींक कंटिन्यू आ रहा है कि हम बात ना कर पाएँ, तो ऐसे छींक के लिए हमारे पास रस्टक्स दवा है। जब हम बात करना चाहें, मुंह खोल रहे हैं और बात करना शुरू कर रहे हैं, छींक आने लग रही है, तो रस्टक्स। छींकते छींकते गले में दर्द हो जाए, थ्रोट पेन विथ, तो छींकते छींकते अगर गले में दर्द हो जाए तो उसके लिए फास्फोरस दवा है। जिस पेशेंट को छींकते छींकते लोग कहता है कि छींकते छींकते गला दर्द करने लगा है, तो ऐसे केस में फास्फोरस हम लोग देते हैं। ऐसा छींक जो 2 बजे रात में, यानी कि मॉर्निंग 2 AM में अबाउट अगर किसी को होती है, तो उसके लिए हमारी दवा है कालीफॉस के पेशेंट को रात में 2 बजे के लगभग छींक आती है और सोया है, वो अचानक जग के छींकने लगेगा। हालांकि काली ऐसी दवा है, काली बाइक्रोम और काली कार्ब, ये सब, कि इनके पेशेंट्स को रात में 2 बजे के आसपास ही परेशानी बढ़ती है। और काली बाइक्रोम तो एक ऐसी दवा है कि इसका पेशेंट एकदम बताता है कि पेन एट द पॉइंट विच इज कवर्ड बाय द टिप ऑफ फिंगर। पेशेंट बोलता है बस इस जगह दर्द है, हाथ में वो इस तरह बताता है यहाँ दर्द है, वो इधर उधर का और कहीं नहीं बताएगा, बोले बस यहीं इसी पॉइंट पर दर्द है। तो वो कभी भी अगर उस तरह से कोई पेशेंट बोले कहीं पर भी बॉडी में कि हमको इस जगह तकलीफ है, वो अंगुली से बताए, तो हम लोग काली बाइक्रोम देते हैं और ज़्यादातर वैसे केसेस ठीक हो जाते हैं। एक और छींक है जो कि अनसेटिस्फैक्ट्री, पेशेंट कहता है कि छींक लिया, लेकिन कहेगा कि एक तो छींक और आता तो मज़ा आ जाता है, वो सही ढंग से सेटिस्फाइड नहीं हो पाता है एक छींक से। तो वैसे लोगों के लिए आर्सेनिक आयोड दवा है। आर्सेनिक आयोड के पेशेंट को छींक से आराम मिलता है, हालांकि आराम क्या, वो छींक से सेटिस्फाइड नहीं हो पाता है।
तो चाहता है कि और 1-2 छींक आता, अच्छा से आता। केवल दिन में छींक आए, रात में नहीं, न सुबह न रात, ओनली डे टाइम। तो उसके लिए दवा है हमारी गम्बोडियम। गम्बोडियम के पेशेंट को सिर्फ दिन में छींक आती है। अगर रात में लोग सोए हैं, कभी भी नींद में सोए हैं और छींक आ जाए, छींक की वजह से पेशेंट का नींद खुलता हो, तो वैसे केस में एमोन म्यूर हमारी दवा है। एमोन म्यूर के पेशेंट को छींक से नींद खुलेगा, वो कभी भी सोया रहेगा तभी छींक होगा। जबकि हमने अभी जस्ट एक और दवा बताया था, काली फॉस। काली फॉस में क्या है कि टाइमिंग है 2 बजे के आसपास में, लेकिन ये पेशेंट जो है कभी भी सोएगा तो सोए में छींकेगा और उसकी नींद खुल जाएगी। एमोन म्यूर के पेशेंट को कभी भी ठंडी हवा से छींक, चाहे वो एसी की हो, मौसम को ठंडा हो, अगर वैसे पेशेंट को जिसको ठंडे से छींक आने लगे तो उसके लिए हमारी दवा हीपर सल्फ है। हीपर सल्फ के पेशेंट को हमेशा ठंड से छींक आती है। चलिए दोस्तों, हमने बहुत सारे छींक को कवर कर लिया है और अब मैं समझता हूँ कि आप लोग बहुत सारे वैसे पेशेंट जिनको छींक से जो परेशान होंगे, स्नीजिंग से, उनको कुछ तो आइडिया मिल ही गया होगा कि क्या हो सकता है। लेकिन फिर भी मैं इतना ही कहूँगा कि जब भी आपको कुछ ऐसा ज़्यादा परेशानी हो तो आप अपने नज़दीक में जो भी आपके होम्योपैथ डॉक्टर हों उनसे सलाह लेकर ही दवा खाएं, अपने मन से दवा का इस्तेमाल ना करें। चलिए अब हम वीडियो को बंद करते हैं, और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।